तो हेलो गाइस, मैंने आपको पीला फूल तो बहुत दिखाया होगा, सरसों भी दिखाया होगा। तो मैं आपको कुछ अलग दिखाती हूँ। आज इसी टाइप का है बट वो कलर दूसरा है, तो मैं दिखाती हूँ। तो फाइनली हम आ चुके हैं ठंडा। ये देखिए, ये है रिफाइंड। और गाइस मुझे लगता था कि रिफाइंड ना जिनको पैकेट खानी हो आके ले जाए यहीं से खेत में मुझे लगा हुआ लगता है। था कि रिफाइंड पैकेट में आती है और वो पैकेट से ही मिलती है, लेकिन मुझे आज पता चला कि रिफाइंड यार सच में फरता है। ये मेरी बहन बोलती थी कि रिफाइंड मतलब खेत में उगाया जाता है, लेकिन मुझे नहीं पता था, तो मुझे अभी पता चला है। आप भी जिनको नहीं पता हो वो भी जान लीजिए कि रिफाइंड खेतों में ही होता है।